आज हम क्या करने वाले हैं कि डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड में जिंक ग्रैन्यूल को मिला करके देखने वाले हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास जिंक ग्रैन्यूल का डब्बा है, इसमें से हमने एक मेटल पीस ऑफ जिंक निकाल लिया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, ये H2SO4 है, डाइल्यूट H2SO4 है। इसको मैंने ये कोनिकल फ्लास्क में निकाला है। ठीक, पहले मैं आपको बता दूं, दिस एक्सपेरिमेंट इज़ नॉट टू बी कंडक्टेड एट होम, तो ये एक्सपेरिमेंट आप घर पर नहीं करेंगे। इनको डालेंगे किसके अंदर? डाइल्यूट H2SO4 के अंदर। ठीक है, तो आप देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पर बबल्स निकल रहे हैं लगातार। ये जो बबल्स निकल रहे हैं ये है हाइड्रोजन गैस। अब मैंने एक मैच स्टिक जला करके रखी है और इसको मैं हाथ से बंद करके रखा हूँ, जिससे कि हाइड्रोजन गैस इसके अंदर पूरी तरीके से भर चुकी होगी। तो देखते हैं अब क्या हो। एक बार मैं आपको ये वीडियो स्लो मोशन में भी दिखाता हूँ। तो हमने यहाँ पर देखा कि हाइड्रोजन गैस को जब भी हम बर्न करते हैं तो वो पॉप साउंड के साथ बर्न होता है। इसी तरह के और एक्सपेरिमेंट के साथ हमारे साथ बने रहें।